वो आईडी नहीं मिला मुझे तो इसलिए छोड़ दी। गए कम से कम दादी के फोन से लाइक तो कर, फोन से लाइक कर दो बस, 2-4 कमेंट कर देना बस। नहीं वो घर में चले हम, अब माँ चली गई छलखिन ओतऽ आदित्य के घर, तो हम सीधा लाइव में आबि गेलिए। अब लाइव में एलिए तो बात करऽ लगलिए सबसे, नहीं होते अथी केलिए। हाँ लाइक वाइक करना था, ऑन करके भी रख देते तो हो जाता। नहीं ये के छिए ये बाय बाय नीतू दीदी, बाय बाय। ये ऑटो क्लिकर कैसे चलता है? चलाते हैं लोग, हम सिखा देंगे, हम सिखा देते हैं, रुकिए लाइव सिखाते हैं। लाइव दिखा रहे हैं, ठीक है। हेलो, अरे आप कौन है भाई, इतना ऐसा शकल क्यों रखे हैं? ये है ऑटो क्लिकर, ठीक है। इसको ऐसे दबाइए, इसको नहीं देंगे रेटिंग, ये देखिए इनेबल कर दीजिए, 2 है बीच वाला, ठीक है। बैक जाइए, ये वाला। अब इसमें मेरा लाइव कहाँ है देखिए, ये वाला लाइव है। सबसे पहले लाइक करने का, उसके बाद देखिए, देखिए देखते रहिएगा बस। ये प्लस का निशान है, प्लस करके यहाँ 1 आया, यहाँ 1 आया, इस 1 को हम घसका के ले जाएंगे अभी इस साइड। अभी इस पे नहीं ले जाएंगे, बाद में ले जाएंगे इस पे जाएंगे, फिर एक प्लस करेंगे। अब ये वाला 2 ठो एक इस पे रखेंगे, हंसी वाला पे, फिर एक इस पे करेंगे, फिर एक लेके आएंगे इस पे, ये तीसरा नंबर है। फिर चौथा नंबर जाएंगे हम इस पे, कोई सा भी कितना भी ले सकते हैं, लेकिन हम लोग 2 ही लेते हैं ज़्यादा। इस पे ओके होता है ना, ओके वाले पे ले जाएंगे 4 नंबर को, ठीक है। 4 नंबर पे ले जाएंगे, उसके बाद फिर बैक आएंगे। अब देखिए ये वाला है, इसको अब जब तक इस पे नहीं जाएंगे तो ये टच कैसे होगा इस पे, है ना। इसको क्लिक करेंगे, हम सेकंड करेंगे, सेकंड में 3 सेकंड करेंगे, 3 सेकंड इससे करेंगे, ठीक है। सेकंड पे गए, 3 सेकंड में ये 3 मतलब 3 सेकंड पे ये जाता रहेगा, ठीक है। अब देखिए ये है ओके, ये ओके है, इसको ओके करिएगा। अब देखिए गया, जा रहा है।